झुक के बैठ के नप के देख लो, ठीक। डिब्बा लाओ। देखिए इनके हस्बैंड जो है डॉक्टर साहब हैं, आप बताएं थोड़ा सा। हाँ, मेरे हस्बैंड डिस्ट्रिक्ट हॉर्टिकल्चर ऑफिसर हैं सर, डॉक्टर धीरेन्द्र सिंह। हाँ, नकवी पार्क में है हमारा रेजिडेंस। और हम सर के पास आए हैं तो हम 6 मंथ थे तो सर बहुत ही परेशान थे। जी जी। सर्दियों में तो रोते थे, बेड से उठ भी नहीं पाते थे। लेकिन हमारे जानने वाले एक वकील साहब हैं, सारा के फादर, और भी एक जज साहब हैं, उन्होंने मुझे बताया कि जाइएगा आप, बहुत अच्छे हैं शेरवानी डॉक्टर साहब। तो सर उनकी जानकारी से हम आपके पास आए हैं। मैंने 4 सेटिंग दी, आज 5वीं थी सर। तो मैम ये बताइए, जैसे 4 सेटिंग हुई जी सर, और आज की सेटिंग ली है, आज की सेटिंग में आप मतलब ऐसा लगा कि मैं बिल्कुल ठीक हो गई? जी सर बिल्कुल। तो इतनी जल्दी मिठाई ली हैं आप? जी सर, इतने हम खुश हुए सर, इतनी मुझे रिलीफ मिली। मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, बहुत परेशान रहते थे सर, काम भी नहीं कर पाते थे। तो सर मुझे इतनी खुशी हुई, मैं सर के लिए मिठाई ले आई हूँ, बिल्कुल तो ठीक हो गई हूँ। देखिए मैं बताऊंगा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपकी मिठाई देने का। नहीं सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मुझे ठीक किया। आपके हाथों में ऐसा करिश्मा है सर, कुदरत का। देखिए मैं यही बात कहूँगा, ज़्यादातर हमारे पास जो अलीगढ़ वाले आते हैं, जी जी जी, क्या होता है कि क्या नाम है, जैसे मान के चलिए जैसे 100 लोग आए, 80 लोग वापस चले जाते हैं पूछ के, और 20 लोग ट्रीटमेंट लेते हैं। जी जी जी, मतलब इतना समझते हैं कि ये पैसा धन इतना ज़्यादा है, और बाहर के पेशेंट सारे जितने भी आते हैं वो सब ट्रीटमेंट लेते हैं। जैसे अगर अमेरिका वाले आ रहे हैं, इटली वाले आ रहे हैं, इंग्लैंड वाले आ रहे हैं, सऊदी अरब वाले आ रहे हैं, ओमान वाले आ रहे हैं, या दुबई वाले आ रहे हैं, और यह आपके क्या नाम है, मतलब साउथ अफ्रीका है या अफ्रीका है, ये या मतलब क्या नाम है, तुम्हारे दूर दूर से जितने भी, बांग्लादेश बहुत ज़्यादा, बांग्लादेश भी आज भी मैंने देखा है, बाहर के पेशेंट बहुत ज़्यादा वो सब लोग ट्रीटमेंट लेते हैं। जैसे अमेरिका वाले आएंगे वो लेंगे, मगर यहाँ ऐसा ट्रीटमेंट, ऐसा लगता है कि हम जन कितना पैसा ले रहे हैं, मतलब ये नाराज़, कुछ तो नाराज़ होकर चले जाते हैं। नहीं सर, गलत है उनके दिमाग में। आप और कहीं जाएंगे तो आपको इससे भी ज़्यादा देना पड़ेगा। जी जी जी, हाँ, और आपका ट्रीटमेंट ठीक है सर, इतना बढ़िया है। अगर आप ठीक हो रहे हैं तो पैसा तो कोई मायने नहीं रखता है। तो मैम आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद, आप खूब तरक्की करें, डॉक्टर साहब की खूब तरक्की हो। अरे सर, आपकी बहुत तरक्की हो। और हमारे जानने वाले कई लोग हैं सर, आएंगे, बट वो बाहर से हैं तो इसलिए थोड़ा सा मैंने बताया, मैंने कहा सर का बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है। और मैं समझता हूँ, आप सच बता रहा हूँ, हिंदुस्तान में मेरा 5 ट्रीटमेंट देने में पहले नंबर पे चल रहा हूँ मैं। दूसरी बात, ये नी पेन हो, सर्वाइकल हो, माइग्रेन हो, थायराइड हो, ब्लड प्रेशर हो, गठिया हो, या वेरिकोस वेन्स हो, या किसी को मिर्गी दौरे आते हो, या किसी को 2-3 बार अटैक भी आएगा और फिर नहीं आएगा, या किसी को पैरालाइज, बस पैरालाइज वाला चल के दिखाते हैं, उसे ठीक कर देते हैं। जैसे एवीएन या स्पॉन्डिलाइटिस, स्कोलिसिस, ये हम बिल्कुल जड़ से ठीक कर देते हैं, पेशेंट ठीक हो जाता है। मगर वजह सबसे हम यही दिक्कत आती है, जैसे आप अलीगढ़ से चाय जमा सकती हैं, मगर विदेश से पेशेंट आकर रुक के धक्के खा के, और क्या नाम है, होटलों में रुकता है, कभी कहीं रुकता है, कभी कहीं रुकता है, वो ठीक होकर चला जाता है। जी सर। और ये ऐसा नहीं है हमारा ट्रीटमेंट का तुम महीने में, 2 महीने में, 6 महीने में मतलब आप बीमार हो जाएं या कुछ, ऐसा नहीं है। लाइफ टाइम ही ठीक रहेंगी, सब कुछ हम बता देंगे आपको, आप बिल्कुल ठीक रहेंगी, अच्छी रहेंगी, और कोई भी दिक्कत है तो उसके लिए